पाइप है, ओपी साउंड है तो भाई चलने वाला। तो फाइनली मिट्टी देखिए अपनी। फ्रेंड्स तो वेरी गुड मॉर्निंग, कैसे आप सब लोग। भाई हम आ चुका है फिर एक प्यारी सी वीडियो लेकर, और भाई आज अपन चलने वाले हैं बुलेट स्टैंडर्ड 350 के साथ राइड पर। भाई अपनी मिक्की कोई और चलाने वाला है, अपने दोस्त। तो भाई उन्होंने बोला हम तेरी मिक्की चलाएंगे क्योंकि उनको बहुत अच्छी लगी वो गाड़ी, तो इस वजह से। और हम चलाने वाला बुलेट स्टैंडर्ड क्लासिक 350। स्टैंडर्ड ये क्लासिक तो नहीं है भाई, तो इसके साथ चलते हैं। और भाई इनका बैंड पाइप भी लगा रखे, तो आपको साउंड सुनाते हैं पहले, फिर चलते हैं। चलते हैं भाई। तो भाई फाइनली आज अपन निकल चुका बुलेट क्लासिक बुलेट स्टैंडर्ड 350 के साथ राइड पर। तो भाई उसके साउंड है इसका। भाई साहब तो फाइनली गाइस चलते हैं अब घर। तो मिलते हैं भाई नेक्स्ट ब्लॉग में, जब तक के लिए बाय, टेक केयर। और भाई चैनल को सपोर्ट करें, लाइक करें और भाई सब्सक्राइब करें जिसने नहीं किया, जब तक के लिए बूम।